अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, हम आपके लिए आज एक नई वीडियो का सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि अगर आपने कैटल फार्मिंग करनी है, कट्टा फार्मिंग करनी है तो आप किस तरह का फार्म अपने लिए बना सकते हैं। मज़ीद मालूमात के लिए वीडियो को आगे देखने के लिए आपसे हमारे इल्तिमास है कि आप हमारा चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि आने वाली वीडियो से इस्तिफ़ादा हासिल करें। व्यूअर्स, जो कैटल फार्म आप अभी देख रहे हैं, अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, जो जिसके मुतालिक हम आपको आगे मज़ीद मालूमात देने जा रहे हैं, ये तकरीबन टोटल जो है ये कंक्रीट स्ट्रक्चर पे बना हुआ है। व्यूअर्स, आगे जाके हम आपको इसकी एक लाइव बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वीडियो भी दिखाएंगे कि जिसमें ये वीडियो का कॉलम स्ट्रक्चर खड़ा किया जा रहा है। आपको हम ये भी मालूमात बताएँगे ये कॉलम कितने फुट पर खड़ा होना चाहिए। तो व्यूअर्स, आपको बताते जाएँ कि ये जो फार्म है ये प्योर मिल्किंग पर्पज़ के लिए बनाया गया है। इसमें ये ब्रीडिंग वगैरह का भी काम लेते हैं इस फार्म से। तो व्यूअर्स, आपको बताते चले कि इन्होंने तकरीबन इस फार्म में अबव 100 कट्टे रखे हुए हैं और इसमें काफ़ी अच्छी नस्ल की गाय भैंसें वगैरह इन्होंने रखी हुई हैं। व्यूअर्स, ये जितनी भी गायें आप देख रहे हैं ये सब भैंसें जो हैं ये वनडे पे पल रही हैं। तो व्यूअर्स, आपको बताते चले कि ये जो जितना भी स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये सब कॉलम स्ट्रक्चर है। काफ़ी बड़ा रकबा है, तकरीबन 4 कनाल पे ये फार्म बनाया गया है। हमारे दोस्तों ने 4 कनाल पे ये फार्म बनाया है। आपको बताते चले कि इसमें काफ़ी इन्होंने कवर्ड एरिया भी रखा हुआ है और ओपन एरिया उससे डबल ओपन एरिया रखा हुआ है। आपको अभी ऊपर हम थोड़ी देर में विज़िट करवाते हैं। व्यूअर्स, ये देखिए कितना लंबाई चौड़ाई में कितना बड़ी जगह है और एक सर से ले कर दूसरे सर तक तकरीबन ये 28 फुट की चौड़ाई है। इन्होंने इसमें 2 तरह के लेंटर डाले हुए हैं और ये लेंटर बेसिकली इन्होंने ये गार्डर्स पे डाले हुए हैं। यानी कि ये जो कैटल फार्म बना हुआ है ये गार्डर स्ट्रक्चर और कॉलम स्ट्रक्चर पे खड़ा है। पहले गार्डर की जो हाइट है वो तकरीबन 7.5 फुट पे है, जबकि ऊपर दूसरे गार्डर की हाइट तकरीबन ग्राउंड फ्लोर से 10.5 फुट है। जो 2 स्टेप बनाने का मकसद ये है कि हवा की क्रॉस वेंटिलेशन हो। आपको एक्सटीरियर व्यू भी दिखाते चले, ये देख सकते हैं आप, सारा ये कंक्रीट स्ट्रक्चर से बना हुआ है। पानी का टैंकी का भी अच्छा सिस्टम मौजूद है। आपको मज़ीद मालूमात में इजाफ़ा करते हुए बताते जाएं कि ये मिल्किंग पर्पज़ के लिए एक बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन है और मार्केट में इस टाइम काफ़ी ये कामयाब जा रहा है ये वाला डिज़ाइन। नीचे इन्होंने फ्लोरिंग जो है वो कच्ची छोड़ी हुई है क्योंकि जानवर ज़्यादातर कच्ची फ्लोरिंग पे खुश रहता है। ये देखिए माशाल्लाह कितना खुश है ये जानवर। सारा जो स्ट्रक्चर ये बना हुआ है ये सब कंक्रीट स्ट्रक्चर पे बना हुआ है। ये आप देख ले ऊपर से व्यूअर्स कितने प्यारे क्रॉस वेंटिलेशन के लिए रोशनदान डिज़ाइन किए गए हैं। व्यूअर्स, गर्मियों के लिए तो ये बहुत ही बेहतरीन एक सेटअप है। अगर आप इसको सर्दियों के लिए इसको महफूज और ठंड से बचाने के लिए आप साइडों पे तरपाल वगैरह लगा सकते हैं तो आपके जानवर जो है वो ठंड से भी महफूज रहेंगे। आसपास इन्होंने जो ओपन एरिया है वो भी इन्होंने तकरीबन कच्चा ही छोड़ा हुआ है। तो ये गोबर जो है ये गोबर जो है ये 2 बंदे इकट्ठा करते हैं। आपको बताते चले कि ये जो फार्म आप देख रहे हैं ये 100 भैंसों का फार्म है और ये तकरीबन 2 बंदे खाली इसको मैनेज कर रहे हैं। तो व्यूअर्स, बताते चले कि इतना लंबा चौड़ा हिसाब किताब नहीं है लेबर का भी। मिनिमम लेबर लगा के आप अच्छे सा सेटअप इस तरह का बना सकते हैं। व्यूअर्स, अगर कोई फर्दर आपने इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेनी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, आपको हम लोग ये फार्म विज़िट भी करवा देंगे। आपको बताते चले कि ये फ्रंट भी इसका काफ़ी इन्होंने लंबा चौड़ा हुआ है। मिल्किंग पर्पज़ के लिए इन्होंने मशीनें वगैरह लगाई हुई हैं। गर्मियों के लिए इन्होंने पंखे वगैरह, जेट शावर्स वगैरह भी लगाए हुए हैं। व्यूअर्स, जितनी भी ये बिल्डिंग आप आस-पास देख रहे हैं इसकी जो बाउंड्री वाल है ये इन्होंने ब्लॉकों से बनाई हुई है। इन्होंने बीच में ये सुराख वगैरह भी छोड़े हुए हैं ताकि कल को अगर इन्होंने एग्जास्ट वगैरह लगाना हो या कोई एग्जास्ट की या कोई एक्सटेंशन वगैरह करनी हो तो उसको बेहतर और आसानी तरीके से एक्सटेंशन वगैरह कर सके। आप देख सकते हैं ये तकरीबन 100 भैंसों का एक नहायत ही खूबसूरत और उम्दा फार्म है। बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया गया है। बिल्कुल सफाई सुथराई का बहुत अच्छा खासा इंतज़ाम है। साइडों पे इन्होंने जो इनकी सपोर्टों के लिए इन्होंने पाइप्स वगैरह लगाए हुए हैं और ये आप ऊपर देख सकते हैं गर्मियों में शावर्स वगैरह देने के लिए ये भी पूरा एक सिस्टम और एक जाल बिछाया गया है। यानी कि बताने का मकसद ये है कि मिनिमम कॉस्ट में इन्होंने हर चीज़ बहुत प्यारे और खूबसूरत अंदाज से मैनेज की हुई है। बंदा जब इधर इसमें अंदर आता है तो नहायत ही दिल खुश हो जाता है।
बंदा कहता है कि काफ़ी देर इनके साथ रहे। तो जगह का लेन देन, यानी कि अगर आप एक कैटल फार्म बनाते हैं, उसमें आप बेजा पैसा भी लगा देते हैं और एक खुला कुशादा नज़र भी नहीं आ जाता, तो आप एक तरह की इन्वेस्टमेंट ज़ाया करने वाली बात है। आप देख सकते हैं कितने ये जानवर जितने भी फिर रहे हैं, इसमें सब आज़ाद और खुले माहौल में फिर रहे हैं। इनके सामने चारा और नमक वगैरह भी वाफिर मिकदार में मौजूद है। आपको बताते चले व्यूअर्स के ये फार्म जो है, एक साइड पे भी फिल है, दूसरी साइड पे इन्होंने दूसरी नस्ल की भैंस से इन्होंने इंपोर्ट किया, तो वो आ रही है। कुछ दिनों में इनके पास फ्रीज़र नस्ल की भी गायें आ जाएगी। तो इनको बकौल इन भाइयों के ये काम काफ़ी प्रॉफिटेबल है। अगर इनके बच्चे भी हो जाते हैं तो वो भी इनको, अगर आप इनका मिल्क भी सेल नहीं करते और इनके बच्चे भी हो जाते हैं, वो भी इनके काफ़ी कीमतन बच्चे सेल होते हैं। व्यूअर्स देखिए, हर चीज़ नहायत ही मुनासिब तरीके से मैनेज की गई है। आगे वीडियो में आने वाले हम आपको बताएंगे, एक और फार्म पे आपको हम विज़िट करवाएंगे जहाँ पे ये सेम स्ट्रक्चर आपको दिखाते चलेंगे कि कैसे लोग बना रहे हैं, किस तरह धड़ाधड़ मेहनत के साथ वो बना रहे हैं, किस तरह वो फर्मों के साथ बना रहे हैं। ये व्यूअर्स ओनर्स भी इसमें कंस्ट्रक्शन में खुद इन्वॉल्व हैं। जितने भी भाई हैं ये सब मिल के आपस में खुद ही कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। इनका इतना शौक़ है। बताने का मकसद ये है कि चीज़ तब भी अच्छी बनती है जब आपको उसमें अपना ज़ाती शौक़ हो। अगर आप उस चीज़ को लोगों के ऊपर छोड़ देंगे तो आप उस चीज़ को कभी भी अच्छे तरीके से मैनेज नहीं कर पाएंगे। आप देख सकते हैं क्रॉस वेंटिलेशन का कितना प्यारा और ख़ूबसूरत इंतज़ाम है। खुली, नहायत ही खुली और ख़ूबसूरत जगह। ऊपर इन्होंने सारा कुछ TRN गार्डर पे चढ़ाया हुआ है। कॉलम टू कॉलम आपका साइज़ बताते चले कि ये कॉलम टू कॉलम जो गुलाई के इन्होंने कॉलम दिए हैं, ये 11 फुट के हैं। 12 फुट पे कॉलम टू कॉलम इनकी डिस्टेंस है। अब आपको हम लोग लाइव लोकेशन पे लेके जाते हैं जहाँ पे इसी तरह का एक तर्ज का एक कैटल फार्म बनने जा रहा है। ये देखिए व्यूअर्स, इन्होंने मुगल का स्टील का ये TRN लाए हुए हैं और अभी इनके तकरीबन जो कॉलम है वो बिल्कुल तैयार हैं। सामने आप देख सकते हैं कि ये ब्लॉक्स वगैरह भी पड़े हैं। इन भाई के बकौल ये है कि ये ब्लॉक्स जो हैं इंटों से नहायत ही सस्ते पड़ते हैं और इनकी लाइफ भी अच्छी है। यानी कि पलिस्तर वगैरह करके ये सब कुछ जो ब्लॉक के अगर कोई ऐप वगैरह होता है, मैन्युफैक्चरिंग ऐप होता है, तो सब ख़त्म हो जाता है बकौल उनको कि ये ब्लॉक इनको 25 रुपये पर ब्लॉक पड़ा है। और इनके मुताबिक ये ब्लॉक्स, हमने इनसे पूछा कि आपने ईंट की दीवार क्यों नहीं लगाए, तो उन्होंने कहा कि ब्लॉक हमें ईंट की बनिस्बत सस्ते पड़ते हैं काफ़ी ज़्यादा। आप देख सकते हैं इन्होंने किस तरह ये कॉलम वगैरह खड़े किए हैं। कॉलम इन्होंने तकरीबन 12 फुट के फासले पे खड़े किए हैं और ऊपर इन्होंने बीम वगैरह की कंक्रीट के साथ भराई कर दिया है। अपना इन्होंने मिक्सचर लिया हुआ है रेंट पे, तो अपनी लेबर लगा के, इसमें इतनी कोई साइंस नहीं है। अपनी खुद प्लानिंग के साथ अपनी निगरानी में आप ये फार्म आसानी से बना सकते हैं। 12 फुट पे आपने एक कॉलम बनाने हैं, उसके ऊपर आपने गार्डर के थ्रू इस पर बीम लगा देना है। आप देख लें इन्होंने बगैर शटरिंग के ये बीम वगैरह लगाए हैं, यानी कि नीचे से गार्डर की सपोर्टें दे के ऊपर से बीम खड़ा कर दिया है। तो ये भी एक शटरिंग का बचाने का एक नहायत ही आसान तरीका आप देखने जा रहे हैं। नीचे से बेस के मुतालिक बात की जाए तो ये इन भाइयों ने हमें बताया कि हम लोगों ने तकरीबन 20-20 इंच नीचे ये पिलर किया है, यानी कि 2 बाय 2 की नीचे से बेस बनाई है। तो क्योंकि इनके पास ज़मीन भी पक्की है और हमारे पास माशाल्लाह पाकिस्तान में एग्रीकल्चर लैंड ज़्यादातर पक्का ही होता है, तो उसके लिए इतनी मोटी ड्रिलिंग वगैरह की ज़रूरत नहीं होती। तो भाइयों, अगर किसी तरह की आपको इसमें मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, अगर आप इस फार्म को विज़िट भी करना चाहते हो, तो हम सुपर PK की मैनेजमेंट आपके साथ शाना बशाना खड़ी है आवाम की खिदमत करने के लिए। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको दूसरे चैनल्स और व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे इस्तेफ़ादा हासिल कर सके। और हमारी आपसे एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक कर ले ताकि आप आने वाली हर वीडियो से इस्तेफ़ादा हासिल कर सके। शुक्रिया व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.